बच्चे का नोज बहुत ही ब्लॉक हो जाता है, उसमें से घर घर खर खर ऐसी आवाज आती है और रात को बहुत ही ज्यादा परेशान कर देता है, बहुत ही ज्यादा उठता है। तो इसका सॉल्यूशन बताओ सर। देखो, नोज ब्लॉक की वजह से बच्चा अच्छे से सांस नहीं ले पाता और मुंह से सांस लेना अभी बच्चे को आता नहीं है। तो आपको उसका नोज क्लियर रखना होगा। ये 3 उपाय मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला, आप नॉर्मल सलाइन नेजल ड्रॉप यूज करो, जिसकी वजह से बच्चे का नोज है वो ब्लॉक नहीं होगा और अच्छे से बच्चा सांस ले पाएगा। दूसरा, आप घर में ह्यूमिडिफायर भी यूज कर सकते हो, जैसे हवा ड्राई नहीं रहेगी और ह्यूमिडिफाइड एयर जब नाक में जाती है तो उतना ज्यादा नोज ब्लॉक भी नहीं करती है। और तीसरी चीज, बच्चे को हेड अप पोजीशन में रखो, ताकि नाक में जो सिक्रेशंस जम गए हैं वो पीछे की तरफ ना जाए और बच्चे को खांसी होते होते नींद में से उठना ना पड़े। तो ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप हर किसी के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू। थैंक यू सो मच।